ही गाइस, स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ, अगर आपके पास है Vivo T5 Pro 5G फ़ोन है, उसमें आप रिंगटोन चेंज करना चाहते हो तो कैसे चेंज करोगे। अगर आपको रिंगटोन चेंज करना है तो सेटिंग में आ जाना है, साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करेंगे। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा इंक्लूडिंग कॉल रिंगटोन, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको बहुत सारी रिंगटोन दी गई हैं, जो भी आपको पसंद आती है वो यहाँ से लगा सकते हो इस तरीके से। और यहाँ पे कस्टम रिंगटोन पे क्लिक करके अगर आपके गैलरी में सॉन्ग पड़े हुए हैं तो उनको भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। इस प्रकार अपनी मनपसंद रिंगटोन चेंज कर पाओगे।